मेम साहब 2 दिन से खाना नहीं खाया, कुछ खाने को दे दो मेम साहब। तो ये मेरा बच्चा पकड़। अब तू चाहे इस बच्चे को जान से मार दे या इसे कहीं नाले में फेंक दे, पर अब मुझे यह बच्ची नहीं चाहिए और यहाँ से चली जाती है। तब इस भिखारी को याद आता है कुछ दिनों पहले इसे एक औरत बच्चा मांगने आई थी, तो यह उनके पास कॉल करता है और इन्हें यहाँ बुलाकर बच्चा दे देता है। अब आगे इन दोनों ने भिखारी साथ कुछ ऐसा कर दिया। देखने से पहले लक्ष्मी के नाम लेकर वीडियो को एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर से कर देना, जिससे तुम्हारी माँ लक्ष्मी हर मनोकामना को पूरी करे। लड़की इसका धन्यवाद कर इसे बहुत सारे पैसे देकर चली जाती है।